मेरी तन्हाइयाँ मुझसे ये सवाल किया करती हैं, मेरी तन्हाइयाँ मुझसे ये सवाल किया करती हैं, जब भी अकेला रहता हूँ बहुत ही परेशान किया करती हैं। कैसे रोकूं इन लहरों को, कैसे रोकूं इन लहरों को जो दिल में उठती हैं, अभी तो कश्ती को किनारा भी नहीं मिला और मंजिल पर पहुँचने की उम्र रखती है। मैंने अपनी पहली शायरी न जाने कैसे लिखी, मैं आपके सामने सुनाना चाहूँगा कि कुछ सपने इन आँखों में देखे थे, कुछ सपने इन आँखों में देखे थे जो कि तारों में नजर आते थे, न जाने कैसे टूट गए किसी के एक इशारे से, न जाने कैसे टूट गए किसी के एक इशारे से, सोचा मांग लो अपने दिल की मुरादों को, सोचा मांग लो अपने दिल की मुरादों को इन टूटे हुए तारों से, फिर याद आया ये तो वही तारे थे जिनके सपने हमने आँखों में सजाए। एक स्टोरी लिखी थी मैंने, आई वांट टू बी डेडिकेट समवन, तो हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ, स्टोरी का टाइटल है हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ, ठीक है, तो गौर फरमाइएगा कि हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ, हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ, तुम्हारी कहीं या अनकहीं, तुम्हारी पसंद ना पसंद, तुम्हारी सोच बूझ से परे, इन सभी बातों से हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ। थी वो मेरी पहली मुलाकात, थी वो मेरी पहली मुलाकात, आपकी वो आखिरी, रह गई थी कुछ बातें अधूरी, बिगड़ता मौसम जो बना रहा था दोनों के बीच की दूरी, बस नाम ही तो कुछ पाया था मैं उसका, बस नाम ही तो कुछ पाया था मैं उसका, और कहा था कभी फुर्सत मिले तो मुझे भी अपने किस्से सुना जाना, तब तक मैं भी जान लूंगा आपको। आगे लिखा कि माना कि मैं पूरी तरह नहीं जानता आपको, माना कि मैं पूरी तरह नहीं जानता आपको, कभी हमसे भी कुछ बातें करके तो देखो, आपके ख्वाबों को भी पढ़ लेंगे आपके पास आकर, आपके ख्वाबों को भी पढ़ लेंगे आपके पास आकर, कभी सोने से पहले हमारा नाम लेकर तो देखो। कभी कभी उससे मेरी बातें हो जाती थी, तो मैंने वहाँ से लिखा कि उससे बातें करना मेरी आदत सी बन गई थी, उससे बातें करना अब मेरी आदत सी बन गई थी, उसकी मुस्कुराहट अब मेरे लिए एक चाह सी बन गई थी, मिली थी जब वो मुझे तो एक कहानी का अंजाम बन गई थी, आज मिली है मुझे फिर से तो एक पहचान सी बन गई। सोचा था सुनाऊंगा मैं ये कहानी उसके सामने, सोचा था सुनाऊंगा मैं ये कहानी कभी उसके सामने, जब मिलेगी वो मुझे किसी रोज किसी बहाने, एक तस्वीर सी बना रखी है दिल में उसकी, एक तस्वीर सी बना रखी है दिल में उसकी, देख लेता हूँ जब कभी वो पास नहीं रहती, हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ, बस इसी बात की तकलीफ रहती है आज भी, हाँ मैं तुमसे अनजान हूँ।